क्या हाल है दोस्तों। इलेक्ट्रॉनिक तेरा में आपका स्वागत है। ये हमारे पास सैमसंग J6 है जिसका कि हमने चार्जिंग जैक डालना है। इसका फोल्डर भी ख़राब है लेकिन कस्टमर कह रहा है कि फोल्डर यही चल जाएगा, तो इसका हम चार्जिंग जैक लगा कर दिखाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। कस्टमर का कह रहा है फोल्डर नहीं डलाना इसमें नया, हम इसे उतार देंगे। हमने जो फोल्डर उतारने वाली मशीन है उस पर हमने 1 मिनट 1 डेढ़ मिनट रखा था, हीट रखी थी उसकी 90 पर 90 के ऊपर। अब हम इसे उतार देंगे क्योंकि इसका फोल्डर कॉपी है। जो देख सकते हैं इसके नीचे जो वाइट वाइट है उसके पन्ने से ऊपर हटा देंगे। ये देख सकते हैं, इसे हम नीचे कर देंगे। ये देख सकते हैं, ये हमारा उतर जाएगा। ये देख सकते हैं, इधर से हम उतार देंगे। ये हमने फोल्डर को उतार दिया। अब कई बारी फोल्डर की यहाँ से और यहाँ से उतारने की दिक्कत आती है क्योंकि यहाँ पेस्ट ज़्यादा लगी होती है। अब हम SMD का यूज करेंगे। हीट रखेंगे हम 250 के ऊपर, एयर 0 रखेंगे, बिल्कुल कम नामात्र। और हीट 250 के ऊपर, एयर है नहीं, 0 पे है। ये देख सकते हो। ये हम अलग रख देंगे ताकि इसके ऊपर दोबारा लग जाए। अब हम इसकी जो डिस्प्ले है उसका पत्ते को निकाल देंगे। अब हम इसके जो नट हैं उन्हें खोल देंगे। पेच वगैरह को हम ओपन कर देंगे। कई नट कह देते हैं, कई पेच कह देते हैं। ये हम पेच को ओपन कर देंगे सारे वो। इसके अंदर पेच काफ़ी होते हैं। ये देख सकते हैं सारे पेज हम ओपन कर देंगे। ये हमारे पेज हैं जो सारे ओपन कर देंगे। ये हमने प्रूव कर दी हैं। अब हम इसके अंदर से जो इसकी सिम ट्रे है उसे सिम ट्रे को बाहर निकाल देंगे। ट्रे सिम ओपन ना भी हो तो आप इससे भी निकाल सकते हो ब्लेड के साथ। ये देख सकते हैं, ये हम निकाल देंगे। ये देख सकते हैं, ये हमारा ओपनर हो चुका है। अब हम इसका जो मदरबोर्ड है उसे बाहर निकाल देंगे।
बाहर निकालने के लिए हम थोड़ी सी इसकी पेस्ट को उतार देंगे। बस अब हम इसे निकालने के लिए ये देख सकते हैं, ये हमने निकाल दी। और हम ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। अब हमारा ये जो ये हमने निकाल दिया। अब हमारे यहाँ पर एक जो न पेज है वो रह गया, इसे भी हम निकाल देंगे। कई बारी पता नहीं लगता क्योंकि ऊपर पेस्ट वगैरह लगी होती है। हमारा जो बोर्ड है ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ दो नट हैं, इन्हें खोल देंगे, ओपन कर देंगे। ये उतर चुके हैं। ये हमने दोनों बीच को निकाल दिया है। अब हम इसमें से जो हमारा बोर्ड है उसे निकाल देंगे। ये देख सकते हैं, ये हमने निकाल दिया है। अब हम इसका ये चार्जिंग जैक का इसे चेंज कर देंगे। बिल्कुल आसान तरीके से हमारा जो चार्जिंग जैक का वो चेंज हो जाएगा। ये आपको जूम करके दिखा देते हैं, क्योंकि हम मोबाइल से ही वीडियो बना रहे हैं, लेकिन हमारी वीडियो कोई फेक नहीं होती भाई। देख सकते हैं, इसके ऊपर हम पेस्ट को लगा देंगे। हम इसके ऊपर पेस्ट को लगा देंगे। जैसे ये पेस्ट ठंड करके जम गई है, हम हीट के साथ चारों तरफ फैला देंगे। पेस्ट से हमारा जैक बिल्कुल आराम से निकल जाएगा। काफ़ी है। अब हम जो हमारी मशीन है उसकी एयर पर एक से थोड़ी सी ऊपर करी है और हीट हमने करी है 250 के ऊपर। ये हमने 300 पर कर दिया, 300 के ऊपर, इसे ताकि हमारा जैक का जो जल्दी उतर जाएगा। जो हमारी पेस्ट करके ये देखिए हमारा जैक उतर चुका है। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट और लगा देंगे। अब हम इसके ऊपर सोल्डरिंग कर देंगे। हम SMD के साथ पीस का जो सोल्डर एक्स्ट्रा है उसे भी हटा सकते हैं। जैसे हीट हमने 250 के ऊपर रखी है ताकि हमारा सोल्डर एक सार हो जाए सारी जगह। कुछ एक्स्ट्रा है वो काविये के सहारे और मशीन के सहारे निकल जाए। अब हम इसे एक बार चेक करा देते हैं आपको। देख सकते हैं। अब हम
इसके ऊपर पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाकर इसे सोल्डरिंग कर देंगे चार्जिंग जैक को। ये देख सकते हैं। ये हमारी जो इसके ऊपर पेस्ट है वो लग चुकी है। अब हम इसके ऊपर चार्जिंग जैक को रखकर हीट कर कर लगा देंगे। ये हमने इसके ऊपर अच्छी तरह सोल्डरिंग कर दिया चार्जिंग जैक के ऊपर। अब ये बिल्कुल आसान यहाँ रख कर अब हीट लगा देंगे। हीट के साथ ये जैक का जो इसके साथ चिप जाएगा। आपको प्रॉपर चेक भी कराएंगे। हीट हमने वही रखी है 250 के ऊपर, एयर 0 पर रखी है, हीट 250 के ऊपर। ये देख सकते हैं मदरबोर्ड, थोड़े से जूम और कर देते हैं हम आपको दिखाने के लिए। ये साफ दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर चार्जिंग जैक को रख देंगे। ये देख सकते हैं हमारा चार्जिंग जैक का जो इसके साथ लग चुका है। हल्की सी हीट 250 के ऊपर रख कर एक बार इसे दबा कर रखें थोड़ी सी देर चिमटी के साथ, ताकि हमारा सोल्डरिंग है जो अच्छी तरह लग जाए। अब हम थोड़ी सी पेस्ट को लगा देंगे, ये हम काबिये के साथ ही, ये देख सकते हैं। अब हम यहाँ से भी इसे सोल्डरिंग कर देंगे। ये देख सकते हैं। अब हमारा जो चार्जिंग जैक है वो चेक कर लेंगे इसके ऊपर लगाने के लिए। अब हम इसे कम कर देते हैं जो हमारी जूम करी हुई। अब हम आपको चेक करा देते हैं। ये हमने फिट कर दिया है इसके अंदर बोर्ड को। ये हमारा डिस्प्ले का जैक लग चुका है। अब हम चार्जिंग को लगाकर हम चेक करा देंगे आपको। ये हमारा जो चार्जिंग है वो शो कर रहा है प्रॉपर, आप चेक कर सकते हैं। फोल्डर इसका पहले ही ख़राब था।
लेकिन कस्टमर कह रहा था यही फ़ोल्डर चलाना है क्योंकि उसके बजट वगैरह नहीं होगा, हम यही फ़ोल्डर को फिट भी कर देंगे। ये देख सकते हैं हमारा प्रॉपर चार्जिंग है जो काम कर रहा है। आपको एक बारी चेक करा देंगे हम, जब तक इसकी 1% हो रही है, अब 2% होगी, आपको एक बारी चेक करा देंगे कि इसकी बैटरी प्रॉपर काम कर रही है, जो चार्जिंग कर रहा है प्रॉपर। उसके लिए हम थोड़ी सी वीडियो को हम रोक देंगे। ये आप चेक कर सकते हैं भाई, 3% हो गया, 1% पे थी बैटरी इसकी, प्रॉपर दिख नहीं रही, लेकिन जितनी भी दिख रही है आपको चेक करा दिया है। हमारे इलेक्ट्रॉनिक तेरह को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको जल्द मिल जाए। हमारे चैनल पर इसी तरह आसान वीडियो आएगी जिसके साथ आप मोबाइल रिपेयरिंग बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें सर। धन्यवाद सर।